Introduce a little bit of our phase two of our training. You see, I don't wear suit. I'm not wearing a tie because we're going to come to the work mode, okay? Suit boot se kaam nahi hunda sirf zara andar ghus ke na zara kushti kabaddi aur wo bhi khelna padta hai to abhi kushti hone lagi hai. So one thing I talk about is state. ठीक है, स्टेट के ऊपर हम कवर करेंगे राइट आफ्टर मिर्जा अली भाई, बिकॉज स्टेट की मैं आपको फाउंडेशन दे दूं. स्टेट में हमारी एक प्रॉब्लम आ जाती है, हम लोग ना पैसिव चले जाते हैं. जैस्मिन व्हेन शी वाज टॉकिंग, आई डोंट नो इफ यू गाइस नोटिस्ड, व्हेन समबडी टॉक अबाउट लव एंड रिलेशनशिप, शी वाज सो इमोशनल. देयर वाज ऑलमोस्ट टीयर्स कमिंग आउट ऑफ हर आईज एंड आई कैन सी इट बिकॉज शी वाज टॉकिंग फ्रॉम द हार्ट एंड थिंग्स शी इज गिविंग यू दे आर वेरी इंपॉर्टेंट. यू गॉट टू सी द फिजियोलॉजी ऑफ हर. सो वन थिंग इज यू नो मेक अ लॉट ऑफ नोट्स. आई मेड सम नोट्स हियर टू. वी विल कवर इंशाल्लाह इन द नेक्स्ट सेक्शन. वी विल हैव मोर ऑफ प्रोबेबली कुड बी व्हाट यू गाइस आर ब्रिंगिंग क्वेश्चंस एंड एनकरेज अदर फीमेल्स. वन थिंग आई विल से इज देयर इज अ लॉट ऑफ फीमेल्स हियर. वी नो वी हैव फ्रेंड्स हु आर वेरी मच इनटू द सेम वी से शिट. If they're stuck into it, bring them and get them to join, man. You know, we're not charging for this. We want people to register. There's a reason for that. We want you to follow certain steps. The reason is we want serious people. We don't want sugar lagane wale hame nahi chahiye. Hame chahiye serious log jo really apni zindagi badalna chahte hain. So when I stand up for a moment, stretch. Everybody stretch a little bit. Take a sip of water. I already got the water when Jasmine was talking. So take a sip of water, stretch, and when I say unstoppable, just move really fast, like your physiology changed that, your body a little bit. So ready and say yes. What do we need? Yes, out of everybody. So Mirza Ali, I see him jumping right now. So we'll have Mirza Ali unmuted very soon. Team, if you can have our Mirza Ali ready. So unstoppables. Yes. Unstoppables. Unstoppables. There we go. Yes. Awesome. Feel the blood flowing in your body a little bit. अगर आप बैठ जाओगे ना दिमाग सो जाएगा तो सीखोगे नहीं. हम नहीं चाहते यार आप अपने टाइम के साथ इनजस्टिस करो. जो आप अपना टाइम दे रहे हो, भी अपने दोस्तों के साथ बैठ सकते थे, बैठ के अर्थुगुल देख सकते थे. लेकिन मेरा गोल ये नहीं कि आप लोग सारा दिन बैठ के अर्थुगुल देखो. पाकिस्तान में पता नहीं 550 एपिसोड, एक घंटे की एपिसोड है यार. एक आई डोंट नो हाउ यू गाइस डू इट, बट गुड फॉर यू. आई वॉच समरी ऑफ इट. ठीक है, तो get your blood flowing a little bit because next person we have is Mirza Ali. They both have very tight time deadlines. We were supposed to cover some other foundational work. Wo hum cover nahi kar sakte abhi, lekin Jesse after he wraps up, he'll spend 20 to 30 minutes with you guys. Agle 20 se 30 minute. Mirza Ali's bhai ka ek khasiyat hai, he goes fast. He loves talking like me. We both have, when we start talking, we get in the mode, we go tak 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 tak. So get your pens ready, make a lot of notes. And ask questions. So questions, आप लोग publicly अगर पूछना चाहते हो, ideally ask publicly. If it's a more like a, जिस तरह somebody asked Jasmine, they want to share their name, that's absolutely okay. We'll keep your name private. We will not share it, and we will not be judging you. We are not here to judge you. We are here to support you. So let's have Mirza Ali ready. So for him, he's a Pakistani, लेकिन न्यूयॉर्क में रह रहा है कि शायद पाकिस्तानी टच थोड़ा सा मिसिंग हो, लेकिन मेरे से अच्छी शेर व शायरी ये लोग करते काफी अच्छे, तो उनको पाकिस्तान की थोड़ी याद दिलाते हैं. तो पाकिस्तानी वेलकम एक. तो लेडीज एंड जेंटलमैन, ऑल द फ्रॉम न्यूयॉर्क टू ज़ूम, ब्रिंग इट अप मिर्ज़ा अली भाई. गिव इट अप फॉर मिर्ज़ा अली. अस्सलाम वालेकुम, कैन यू हियर मी? यस. एनीबॉडी हियर मी? ओके, यू नो व्हाट, आई एम जस्ट टेकिंग द जैकेट अवे, राइट? यू सी दैट? Cuz I'm going all in. Fahad bhai, this is my time, right? Absolutely. You go. In the middle, I might ask you a question sometime, but I wouldn't be that much interrupting as what we have with Jasmine a little bit, just to make sure people get the point. I really need to know the other side of perspective. Okay. Everybody, get up, everyone. I want you to get up. Stand. Khade ho jaye sab log. Khade ho jaye. Stand up, everyone. Stand up. Stand up. Okay. I want you to take a deep breath. Take it out. Deep breath in. Take it out. Take all the energy in this universe that it has to offer you, aur apne jo phephde bhar ke lungs fill karke pura gubara bhar ke andar. अब आपने रोकना उसको थोड़ी देर. लेट इट कम आउट. ओके, अब सब लोग मेरे साथ साथ जिधर जिधर बैठे हैं, आप लोग एक चीज रिपीट करोगे. ये मेरी खुद की नजम है, मैं रिपीट करूंगा. आई एम द मास्टर ऑफ माई यूनिवर्स. मैं अपनी कायनात का तखलीकार हूं.
Rab ke baad, obviously, after the God of our understanding. I am the master of my universe. I am the master of my soul. I am the captain of my ship. I am the captain of my soul. Okay? Are you unstoppable? Are you ready to change your life? Are you ready to live your life to the fullest? Are you ready to live your life to your fullest potential? Are you ready to live your life to your fullest purpose? Are you fearless? Are you limitless? Are you unstoppable? Are you lean, mean, fighting machine? Say yes. Chat mein mujhe nazar aane chahiye yes aap logon ke. I want to see those yes. See, your life will not change until you change something that you do every day. Aapki zindagi tabdeel nahi ho sakti. Love you. I love you all. Thanks for the energy. Okay, let's start off my training. Or you change your state, you change your life, you change your dynamics, right? Fahad bhai ne kaha na ki you need to change your state. Your state aapki zehni kaifiyat ka naam hai. Happiness is nothing. Happiness is just a state of mind. Khushi ek zehni kaifiyat ka naam hai. Pyare bachcho, pyare doston, behno, bhaiyon, jo jisko meri awaaz aa rahi hai, mera paigham mohabbat hai jahan tak pahunche. Happiness is a state of mind. लिखे साथ साथ अब आप बैठ जाएं बेशक आप मुझे मेरा काम करने दें सब लोग बैठ जाएं पेन एंड पेपर निकाल लें बिकॉज आई एम गोइंग टू टेक यू टू समथिंग कॉल्ड सेल्फ डिस्कवरी सेल्फ डिस्कवरी जिसको अल्लामा इकबाल कहते हैं कि अपने मन में डूब के पाजा सुरागे जिंदगी तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन अपना तो बन अगर आप किसी दूसरे के नहीं बनते नो प्रॉब्लम आप अपने बने There is a whole galaxy. There's a whole kainat inside you. Father, can you all hear me louder? Just say yes. Okay, perfect. So let's take this Ferrari off the road. Let's get this thing. Achha, ab aapko batata hu ki aaj ka foundational cheez hai. And I'm gonna relate that thing. Usko ek tamseel muaslat dunga ek rocket ship se. Rocket kya hota hai ki usko it needs 90% of fuel and energy to get off the ground, get off the ozone. Get off the atmosphere and it needs another 10% of the fuel and energy to go to the moon and come back. Shuru mein kisi bhi startup ko, kisi bhi life ko start karne ko, aapki 90 to 95% aapko energy aur fuel chahiye hota hai. Aur wo kaise chahiye hota hai? Wo self-discovery se. Self-discovery kya hai? Aapke paas, mere paas, we all have 24 hours. Elon Musk ke paas 24 hours hai. Bill Gates ke paas 24 hours hai. It all has to do us 24 hours se, us 24 ghanton ka jo istamal hai, wo banata hai. It makes you or it can break you. It is either empowering or it is disempowering. Either you play victor of your life, jo humne shuru mein baat ki thi na, you are the architect of your life. You're the captain of your faith. You're the captain of your soul. Either it makes you और इट ब्रेक्स यू देखिए लाइफ नोट कीजिएगा मेरी बात लिख लें इसको जिंदगी आपको भी हिट करेगी जिंदगी मुझे भी हिट करेगी जिंदगी फहद साहब को भी हिट करेगी जिंदगी जैस्मीन साहबा को भी हिट करेगी राइट जिंदगी मेरे यहां पे स्टूडेंट बैठे हमाद आई एम गोना गिव हिम अ शॉर्ट आउट उसको भी हिट करेगी लव यू हमाद इट्स हाउ यू इट्स नॉट लाइफ दैट हैपेंस टू यू इट्स हाउ यू रिस्पॉन्ड टू द सिचुएशन उसको आप रिस्पॉन्ड किस तरह करते हैं हम लोगों ने बचपन से लेके जिस माहौल में हम लोग पढ़ते हैं बढ़ते हैं उस माहौल का हम लोग असर कबूल करते हैं ठीक है अपने स्कूलों में कॉलेजों में गलियों में मल्लों में फैमिली में यूनिवर्सिटीज में वगैरह वगैरह राइट कॉन्शियसली दानिस्ता तौर पर या अनकॉन्शियसली या ना दानिस्ता तौर पर हम उसका असर कबूल करते हैं और हमारा माइंड होता है एक्टिव माइंड 5% उससे पीछे है इनएक्टिव माइंड कॉन्शियस माइंड अनकॉन्शियस माइंड और उससे पीछे 5% कॉन्शियस माइंड जिससे आप और मुझसे आप उसे बात कर रहे हो आपकी फाइव सेंसेस आपकी ख्वासे हमसा इंगेज है राइट उससे पीछे है 5% अनकॉन्शियस माइंड लाशोर उससे पीछे 90% है आपका सबकॉन्शियस अनकॉन्शियस माइंड
जो रात को जगा होता है जब आप लोग सो रहे होते हैं, आपको मुख्तलिफ किस्म के नजारे दिखा रहा होता है, राइट। सो व्हाट हैपेंस इज, जो फात भाई बता रहे हैं, जो जैस्मीन बता रही है, हम लोग सोसाइटी का असर कबूल करते हैं और हमारे माइंड की प्रोग्रामिंग होती जाती है। अब आपको कोई सिचुएशन लाइफ में दरपेश आए या मुझे कोई लाइफ में सिचुएशन दरपेश आए, हमारा एक्टिव ब्रेन, पैसिव ब्रेन, हमारा शऊर, लाशऊर, और उससे पीछे अनकॉन्शियस माइंड से, जिसका गूगल पे आप सर्च करते हैं ना, इमरान खान, सारे 10 रिजल्ट्स आएंगे, 7 उसमें से नेगेटिव होंगे, 3 पॉजिटिव होंगे। इसी तरह वेन एवर वी एनकाउंटर एनी सिचुएशन इन लाइफ, आवर एक्टिव ब्रेन टॉक्स टू आवर इनएक्टिव ब्रेन एंड वी गेट दोज रिजल्ट्स, राइट, वी गेट द सर्च रिजल्ट्स, आउट ऑफ विच 70% आर नेगेटिव, 30% आर पॉजिटिव। सो लाइफ में वट यू नीड टू डू, यू नीड टू live your life in a conscious and healthy state. Khushi ke bare mein maine kya bataya tha, happiness is a state of mind, khushi ek zehni kaifiyat ka naam hai, you need to protect it, aapko uski hifazat karni internally aur externally. aapke andar ka mausam tay karta hai aapke bahar ka mausam, aapke bahar ka mausam tay karta hai aapke andar ka mausam, lekin wo cheeze chal rahi hoti hai autopilot pe, until or unless you get conscious with your life, until or unless आपको अपनी लाइफ का पता लग जाता है कि आप कौन हो, who are you, जैसा जैस्मीन ने कहा था ना, you need to have clarity, आप कौन हो, आप कहाँ हो, those are the two very dangerous and very important questions that nobody asks themselves, you need to ask those questions. अभी यहाँ पे लिखे मेरे सामने, who am I, मैं कौन हूं, मेरा नाम हमाद अहमद है, मैं मरीद के में रहता हूं, मैं, मेरी स्किल्स एंड कैपेबिलिटीज और मेरी एक्सपर्टीज, मेरा पोटेंशियल, मेरी सलाहितें क्या हैं, मैं कौन हूं, मेरे कोर बिलीफ्स क्या है, मेरे एतकादात क्या हैं, जिसको उर्दू में कहते हैं, किसी भी मजहब से हो, किसी भी मिलत से हो, डजंट रियली मैटर, एज लॉन्ग एज यू ह्यूमन, हु आर यू, वेयर आर यू, जिंदगी में आप इस टाइम कहां पे हैं, आप तनज़ल का शिकार है, आर यू पार्ट ऑफ द स्केर्सिटी, आर यू प्लेइंग विक्टिम, हाय क्या हो गया, और आर यू प्लेइंग अ विक्टर, लाइक अ वॉरियर, लाइक अ ग्लैडिएटर, लाइक फहद भाई इज टीचिंग यू गाइस टू बिकम अनस्टॉपेबल, यू अनस्टॉपेबल वो होता है जिसको रोका नहीं जा सकता, विच इज, लुक एट इलन मस्क, उसमें और आप में क्या फर्क है, दो कान आंख हर चीज वही, ही लिटरली स्टार्टेड विद अ चाइल्डहुड ड्रीम, एक ख्वाब से स्टार्ट किया था ना उसने, एंड हाउ ही लिटरली मेड दैट हैपन, दिस इज कॉल्ड ट्रू एंटरप्रेन्योरियल एनर्जी, दिस इज द लॉस्ट स्पिरिट ऑफ अवर नेशन, नॉट इवन अवर नेशन, वर्ल्ड नेशन, दिस इज समथिंग दैट टेक्स एनी आइडिया फ्रॉम कॉन्सेप्शन टू इम्प्लीमेंटेशन. This is how you have, when you have a self-discovery and self-mastery. This is when you become the architect of your life, when you become the captain of your soul. This is when you take ownership, accountability, and responsibility, and you are ruthlessly committed to the results. You are raw, real, relevant, ruthlessly committed to the results that you want in life. Follow kare? Kaun follow kare? Ekdam haath khada karke mujhe bataye. Kisko meri baatein samajh aa rahi hai? किसके साथ मैं रिलेट कर रहा हूं, कौन फॉलो कर रहा है कि मैं उसे उसकी रूम में उतर के उससे बात कर रहा हूं, आई वॉन्ट यू टू रिस्पॉन्ड टू मी बिकॉज यू आर नॉट माई टारगेट ऑडियंस, आई जस्ट लव यू, आई एम समबडी हु इज वेरी ओल्ड, आई हैव बीन देयर, आई हैव डन दैट, इन ऑर्डर फॉर यू टू बी लाइक अ डायमंड यू नीड टू फर्स्ट लर्न टू बी बर्न लाइक अ कोल, कोयला होता है ना, कितने प्रेशर से, कितने सालों से ग्राइंड में से गुजरता है, then he overcomes and he becomes, wo tarasha jata hai, right? So today we are going to have a self discovery, we are going to make you to challenge your freaking self imposed limiting beliefs that are holding you hostage in a prison cell of your mind. We need to break those shackles, we need to overcome and become, we need, they are eagle jo hai na, eagle, ईगल को अगर आप केज में रखेंगे ना, तो दैट ईगल विल थिंक
that taking the highest flight is a disease. अगर आप एक शेर को अफ्रीका के जंगल में से ला के बचपन ही से चिड़िया कार में रख देंगे ना, तो उसके अगर पिंजरे के दरवाजे भी खोल देंगे ना, वो शेर बाहर ही निकलेगा. क्यों? उसके ऊपर एक कड़ा पड़ गया. कहाँ पे? उसके यहाँ पे. एक छोटी सी आपसे स्टोरी शेयर करता हूँ बिफोर आई मूव ऑन. फहद भाई, हाउ मच टाइम डू आई हैव? जस्ट आउट ऑफ रिस्पेक्ट, लेट्स से एट लीस्ट 15 मिनट्स. And one thing I'll say is, I can see everybody's screens. So ek cheez main dekh raha hu yaar, aap log mujhe khade hokar agar koi meri screen dekh raha hai to main khade hokar is board pe quick notes banaye ja raha hu sath piche back side pe. To kafi cheeze kafi achhi baatein kar rahe hain kuch cheeze, to make sure you guys are making notes. To ye self imposed limiting beliefs ki bhi baat kar rahe hain na, this is the most important cheez hai. Self imposed limiting belief as holding us as a hostage. To usse nikalna humne. So back to you, Mirza Ali bhai. Continue. You're good. Thank you, brother. I really appreciate it. Just interrupt me wherever you want me to interrupt. You have all the freedom and liberty to correct me. You go doing great. Absolutely. Okay. Let's go back to our conversation. Let's have a self-discovery. Let's go in a self-discovery mode. Eagle hai na, agar wo kukdiyon mein pale badega na, murgiyon mein pale badega, wo mentally apne aap ko bhi murgi hi samjhega. Aur ye aisa practically hua hai. और ये रियल स्टोरी है. लेट मी शेयर विद यू. लोग मेटाफोरिकली बताते हैं, आई नो पीपल. एक जो को पेमा होता ना, समबडी हु इज अ ट्रैवलिस्ट, जो के माउंट एवरेस्ट वगैरह कवर करते हैं, बेसबॉल का प्लेयर था, उसको एक एग मिला पहाड़ी से, चोटी पे, हाइट पे. उसका पोल्ट्री फार्म था, उसने आके ना वही अंडा ना कुकड़ी के नीचे रख दिया. कुकड़ी कुड़क बैठी थी, वो शी इज हैचिंग द एग्स. उसने वो अंडा उसके नीचे रख दिया. 21 दिन बाद जब चूचे निकले ना, तो सारी मुर्गियां थी, चूजे थे, चिक चिक चू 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 चू, और एक उसमें से ईगल था. अब वो बड़े हुए, अब जो ईगल था उसका साइज बड़ा हो गया, उसने कुकड़ी को अपनी माँ समझ लिया और उसने बाकी मुर्गियों को, चिक्स को अपना भाई बहन भाई समझ लिया, राइट. जब और उसका जो एक उसका दूसरा फ्रेंड आया जिसने लाइफ में बहुत सारी अचीवमेंट्स की थी, उसने ईगल को सिंबलाइज किया हुआ था. उसने कहा, यार ये क्या चक्कर है, ये मुर्गियों में ईगल कैसे फिर रहा है? उसने कहा, यार हंस पड़ा, कहता है, यार ये है ईगल है लेकिन मुर्गियों पर पला पड़ा, तो हम सब के अंदर एक ईगल है. उसने क्या किया, वो ईगल लिया, उसको पहाड़, उसको बहुत कोशिश की, फेंकता था नीचे आके, फिर वो दादा चुगने लग पड़ता था, राइट. टू द पॉइंट उसने पहाड़ी से नीचे फेंका, ईगल गिरा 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 नीचे आया, उसको फील हुआ, उसको पता लग गया, मैं मुर्गी नहीं हूं, मैं ईगल हूं. हम सब के अंदर एक शाहीन है. अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में. उकाबी रूह, किसको इस शेर का पता है, हाथ खड़ा करें. उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नजर आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में. मोहब्बत मुझे उन जवानों से है, सितारों पे जो डालते हैं कमंद. हम एयरफोर्स में थे, हमारे वहां पे लिखा होता था, फकत जोके परवाज है जिंदगी, राइट. तो कहने का मकसद यह है, मैं एक और स्टोरी शुरू शेयर करके मैं आता हूं. आपका, आपके बारे में नजरिया, आपका जो परसेप्शन इज रियलिटी, लिख लें ये चीज, इन द एब्सेंस ऑफ फैक्ट्स एंड फिगर्स परसेप्शन इज रियलिटी. परसेप्शन क्या होता है, कि आप दुनिया को किस तरह देखते हैं, राइट. आप और मैं झगड़ा कर रहे हैं ना, दरमियान में 6 है, मैं आपसे लड़ रहा हूं कि यार ये 6 है, आप लड़े 9 है. मैं आपको कहूंगा, यार मेरी साइड पे आके देखो, आपको भी 6 नजर आएगा. आप कहेंगे, यार मुझे मेरी साइड पे आओ, मैं आपकी साइड पे आऊंगा, मुझे 9 नजर आएगा. ओहो, मैं ओहो, बुरा कोई भी नहीं होता, एक दूसरे को समझने की गलती होती है. हम दूसरे को समझ नहीं, सबसे पहला जो बंदा है ना जिसको समझना है, हमने खुद अपने आप को समझना. वी आर अवर ओन वर्स्ट एनिमी एंड वी आर अवर ओन बेस्ट फ्रेंड. इट्स इट ऑल हैज टू डू विद द स्टोरी दैट वी टेल अवर सेल्फ. जब आप कुछ कहते हैं ना, जैस्मीन ने बड़ी जबरदस्त बात की थी, उसको अगर आप पल्ले बांधोगे आपकी जिंदगी चेंज होगी. उसने बात की थी, अगर इफ यू से समथिंग, इफ यू टेल यूरसेल्फ दैट यू कैन डू समथिंग, यू आर करेक्ट. एंड इफ यू टेल यूरसेल्फ दैट यू कैन नॉट डू समथिंग, यू स्टिल करेक्ट. क्या बात की है? अगर आप अपने आप को कहते हैं ना, मैं काम कर सकना, आप सच बोल रहे हो. अगर आप अपने आप को कहते हैं ना, मैं ये काम नहीं कर सकता, आप तब भी सच बोल रहे हो. यू नो व्हाई? बिकॉज इफ यू चेंज दिस फ्रीकिंग स्टोरी, यू चेंज योर लाइफ, राइट. किसी ने आपको कहा ना कि तू ये काम नहीं कर सकता, आपने उसको सच्चा मान लिया. आपके अपने अंदर की जो इनर वॉइस है, उसको आपने, जो उसने कहा, यार
फियर, मुझे डर लगता है मैं ये काम नहीं कर सकता. एनी थिंग दैट यू फियर एंड यू डोंट फेस, क्वेश्चन कर रहे थे ना आप लोग, जैस्मीन को मैं देख रहा था, कईयों के सवाल आ रहे थे. एनी, याद रखिएगा मेरी बात, एनी थिंग दैट यू फियर इन लाइफ, जिस चीज से आपको डर लगता है ना लाइफ में, अगर आप उसको फेस नहीं करेंगे ना, वो आपको कंट्रोल करेगी, आप पे हावी हो जाएगी, खौफ आप पे हावी हो जाएगा. एनीथिंग दैट यू डोंट, यू फियर एंड यू डोंट फेस कंट्रोल्स यू. हाउएवर एनीथिंग दैट यू फियर एंड यू टेक स्टेप्स टू फेस like a gladiator, like unstoppable warrior, you start controlling it. So life is on the other side of the fear. Mere pyaro, life is, fear is false expectation appearing real anyways. Fear is false evidence appearing real. Ek false evidence ho jo aapko appear kar raha hai, hawa bana hua hai. Agar aap fearful hai, just do it fear. Growth always happens outside of our comfort zone. Being outside of our comfort zone should be our new comfort zone. अब थोड़ा सा background ये है कि जो मैंने आपको बात करनी है, जो unstoppable का मकसद ये है कि you need to live your life at your fullest potential. You need to challenge those beliefs. फात भाई बताएंगे आपको, जिन्होंने आपको जकड़ा हुआ है, उनको challenge करना है, उसको overcome करना है and become, because everyone has an equal opportunity to become unequal. आजकल के दौर में हर एक के पास वही मौके हैं टू बिकम अनइक्वल, अपने हालात चेंज करने के. लास्ट टाइम मैंने और फाद भाई ने बात किया था, हमने बिल गेट्स की कोट शेयर की थी कि इफ यू आर बॉर्न पुअर दैट्स नॉट योर प्रॉब्लम, हाउएवर इफ यू डाई पुअर दैट इज योर प्रॉब्लम, बिकॉज यू नेवर टुक मैसिव ऑफेंसिव कमिटेड रिसोर्सफुल एडिक्टिव एक्शंस टू चेंज योर लाइफ, to change your state, to change your perception, to change your personality. अगर आप अपनी mind, अपनी body, अपनी spirit, अपने हालात, अपने health, wealth, relationship, body being balanced, business में problem है ना, just change it. You change your story, you change your life. You are as good as you challenge yourself. Period. कितने लोगों को मेरी बात समझ आ रही है? कितने लोगों ने अपनी life में अपने आप को limit करके रखा हुआ है? You are your limitation. You are your own limitation. And you are your own very best friend. It's all a choice. मैं शायर हूं, उर्दू का, पंजाबी का, इंग्लिश का, हर एक का, ठीक है? मेरी एक नजम है, वो पढ़िएगा कभी, मैं लिंक भी शेयर करूंगा यहाँ पे फाद भाई के ग्रुप में. It's all a choice. It's what you pick, right? So you need to get into the awareness mode. Awareness is the first step to change, right? ये इतनी बड़ी जो ट्रेनिंग है ना, अब मैं अपने आपको अपने बारे में बताता हूँ. आई एम एन सीरियल एंटरप्रेन्योर, आई बाय सेल बिजनेसेस, आई बाय कंपनीज, आई कोच एंटरप्रेन्योर्स हु आर टेकिंग देयर कंपनीज फ्रॉम मिलियन डॉलर्स टू 10 मिलियन डॉलर्स एंड फ्रॉम 10 मिलियन डॉलर्स टू 100 मिलियन डॉलर्स. इट्स अ टोटल डिफरेंट माइंडसेट शिफ्ट, इट्स अ डिफरेंट थॉट प्रोसेस. द थॉट प्रोसेस दैट गॉट यू आउट ऑफ इजिप्ट, नाउ यू नीड अ डिफरेंट थॉट प्रोसेस टू बी इन अ प्रॉमिस्ड लैंड. जिस हालात, जिस मसले में आप अभी हैं ना, आप उसको हल नहीं कर सकते जब तक आप उस मसले से बाहर नहीं निकलेंगे, जब तक आप अपना पर्सपेक्टिव नहीं चेंज करेंगे, जब तक आप फहद साहब को नहीं सुनेंगे, आप जैस्मीन को नहीं सुनेंगे, मेरी बात नहीं सुनेंगे, उन्होंने जो चीजें करके दिखाई हैं, ठीक है? विद दैट सेड, वापस आते हैं. देखें, हमने जो मैंने आपको सिखाना है, हम लोग सेल्फलेस होकर आपसे कुछ चार्ज नहीं कर रहे, राइट? दो आई चार्ज लॉट ऑफ मनी टू कोच, बिकॉज़ आई एम एट द लेवल, और मैं जहां पे नहीं हूं ना, I'm still part of the coaching membership. I still learn. I'm a tech entrepreneur. I learn from Silicon Valley's top billionaires. And we pay a lot of money. वो ही जो first world की wisdom है ना, हम आपको change कर रहे हैं. सबसे best जो life आगे अगले दौर में जो best critical thinking है ना इस दुनिया की, वो ये है कि you can change your life. You can change your destiny. You can be the very best version of yourself. अच्छा, अब आके ये है कि मेरा चूंकि टाइम लिमिटेड है, मैं एक छोटा सा, छोटी सी मेडिटेटिव एक्सरसाइज करूंगा, उसके बाद आई विल हैंड इट ऑफ टू फाद भाई, क्योंकि नेक्स्ट वीक विल बी स्टिल हियर, राइट? मेरा मान यहाँ पे मकसद ये है कि आपको हैव इट ऑल लाइफस्टाइल देना. हैव इट ऑल लाइफस्टाइल क्या होता है? यू लिव योर लाइफ इधर इन अ स्केयरसिटी और यू लिव लाइफ इन एन अबंडेंस. अबंडेंस क्या होता है? खुदा ताला की कायनात में सबके लिए सब कुछ है. पत्थर में कीड़ा है ना, तो उसको भी रब के साथ रिजक दे रही है. अपने हालात चेंज करने, इट्स ऑल अबाउट गेटिंग एवरीथिंग यू कैन आउट ऑफ एवरीथिंग यू गॉट. आपको जो भी रब ने
सलाहियतें दी है ना, स्किल्स एंड कैपेबिलिटीज और एक्सपर्टीज और पोटेंशियल और नॉलेज दिया है, उसी को ब्रुएकार ला के आपने यू हैव टू ओवरकम एंड यू हैव टू बिकम। और जो आपके बिलीव्स है ना, यू नो आप जो सब झूठ झूठ है, सब फॉल्स है, आपके जितने भी लिमिटिंग बिलीफ्स है उसके ऊपर आप एक और बिलीफ करते हैं, हम इवेंचुअली हर आपका जो बिलीफ है वो लिमिटेड हो जाएगा। आप 1 करोड़ का बिजनेस करेंगे ना, वो जो करोड़ का आपने प्लेटो हिट किया है ना, 10 करोड़, वो 10 करोड़ का जब हिट करेंगे वो बिलीफ छोटा हो जाएगा, 10 करोड़ से 100 करोड़ पे जाएंगे वो बिलीफ छोटा हो जाएगा। सो दिस इज हाउ आपके अपने बारे में आपके माइंड में होता है एक रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम जो रीप्रोग्राम हो रहा होता है, जो कन्विक्शन ले रहा होता है जो, ठीक है। एनीवेज दोज आर माइंड साइंसेस थिंकिंग थिंग्स। हाइजेनबर्ग प्रिंसिपल ऑफ अनसर्टेनिटी क्या है, स्टेट क्या है आपकी, उन चीजों पर बाद में आते हैं। एक छोटी सी मेडिटेटिव एक्सरसाइज में करवाता हूँ आपको, उसके बाद ये है कि I'll pass it on back to Fahd भाई and I'll be open to take your question. Trust me, मैंने जितनी भी बातें करनी थी उसका मैंने 1% भी नहीं टच किया, ठीक है। अच्छा, लाइफ में Fahd भाई, इज दैट ओके इफ आई कैन शेयर माई स्क्रीन फॉर क्विक 5 मिनट्स? ओके परफेक्ट, को होस्ट देना पड़ेगा आपको। ओके ओके, सो आपको को होस्ट में आपको दे रहे हैं, ऑप्शन दे रहे हैं, just please do not do anything other than screen share, right? Because the call will get messed up a little bit. Just screen share your options pe aap kar le, and make sure you're just sharing the screen you want to share, don't do the whole desktop. Right, you know what, I think it will get longer, so since there's a little time and Jasmine took most of time and then I'm limited to, so I'll just do a little meditative exercise without sharing my screen. Okay, chale, go ahead. Okay, I want everyone to stand up on their seats. खड़े हो जाएं आप लोग. I'm sorry, I'm making you uncomfortable. लेकिन growth always happen outside of your comfort zone. Comfort zone से बाहर निकलोगे तभी कुछ करोगे. आप life में जहां पे हो ना, point A, ठीक है? फर्ज करो और ये बात में लिख लेना. अभी आपने मुझे मेरे साथ meditation करनी है. और आप सब life में जहां पे हो अपनी आंखें बंद कर लें. Close your eyes. आप अपनी लाइफ में, अब मेरी आवाज आपको आनी चाहिए, आप लाइफ में जहां पे हो ना, एक्सेप्ट वे यू आर। आज से, आज क्या तारीख है, 20 नवंबर, 21 नवंबर, राइट, नवंबर 21st 2020, नवंबर 21st 2021 में आप लाइफ में जहां पे भी जाना चाहते हो वो सब कुछ हो चुका। आप अच्छा करियर चाहते हो, आपको मिल गया। आप अपना बिजनेस चाहते हो, आपको मिल गया। आप पे अच्छी हेल्थ चाहते हो, मिल गया। आपका रिलेशनशिप, आपको मिल गया। आप खुशी वाली, हैप्पीनेस वाली लाइफ गुजार रहे हो, ठीक है। यू आर देयर। अपना हाथ, आंखें बंद ही रहे, अपना हाथ ऊपर करो कि आपको मेरी बात समझ आ रही है। सो आई नो, ओके ठीक है, परफेक्ट। सो यू आर ऑलरेडी देयर। आप जो अचीव करना चाहते थे 1 साल में आपने वो कर लिया। हमें हमेशा एक बात कहते हैं कि हाउ कैन यू अचीव योर नेक्स्ट 10 ईयर्स goals in next 6 months, it force you to the productivity. आपका माइंड देखिए कितना पावरफुल है। अच्छा, आप 1 साल में आपने वो सारी चीजें अचीव कर ली हैं जो इस कोर्स से, इस डिस्कशन से आप करना चाह रहे हैं। अब आप मुझे एक बात बताएं, अपने माइंड से पूछें, रिवर्स इंजीनियर करें उसको और वापस आए आज पे, और जिस तरह स्लो मोशन रिवाइंड बटन होता है, अब आंखें खोल लें और मेरी तरफ देखें। आप थोड़ी देर के लिए मुस्तकबिल में चले गए थे, पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जो आपने चीजें अचीव करनी थी आपने वो समझ ले अचीव कर ली। अब आपने आंखें बंद करके वापस आए हैं। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं कि व्हाट वुड हैव टू हैव हैपेंड इन ऑर्डर फॉर यू टू अचीव दोज रिजल्ट्स। दिस इज कॉल्ड काउंटर फैक्चुअल सिमुलेशन, दिस इज कॉल्ड काउंटर फैक्चुअल रियालिटी। ये वो टेक्निक है जिससे कोई भी एंटरप्रेन्योर फ्यूचर में जाता है और अपने आप को रिवर्स इंजीनियर करता है और अपने आप से, अपने माइंड से आंसर लेता है। अब अगर अब आपने ये असाइनमेंट आपकी नेक्स्ट टाइम, आप मुझे बताना है कि ऐसा क्या हुआ होगा कि आपने वो रिजल्ट अपने अचीव कर लिए। ओके, उसमें ये आप ये भी जवाब लिखेंगे, मैं सुबह सुबह उठता था, मैंने लेजीनेस खत्म कर दी, मैंने स्मोकिंग खत्म कर दी, मैंने एक्सरसाइज शुरू कर दी, मैंने अपने गोल्स पे फोकस होकर काम किया, मैंने जो सोशल मीडिया को गुड बाय कह दिया, मैंने बहुत सारी जो चीजें मैं लाइफ में टाइम वेस्ट करता था उसका मैंने आई मेड बेस्ट यूज ऑफ माई टाइम, राइट। ठीक है, आपका माइंड आपको आंसर देना शुरू कर देगा। सो लेट मी आस्क यू वन लास्ट क्वेश्चन बिफोर आई पास इट ऑन टू Fahd भाई। यू, व्हाट इफ द आंसर्स यू दैट यू आर लुकिंग आउटसाइड ऑफ यू, जिन सवालों के जवाबात आप बाहर ढूंढना चाह रहे हैं, व्हाट इफ
यू आर द प्रॉब्लम, आप ही मसला हो. एंड वट इफ यू आर द, यू आर ऑल्सो द सोल्यूशन, थिंक अबाउट इट. मेरी जो डिस्कशन है ना, आपके अंदर का जो ग्लैडिएटर है ना, जो फाइटर है जो रब ने बनाया, उसको अवेकन करवाना है. हु टेक्स द वेरी, वो ईगल अवेकन करना है हु टेक्स द वेरी हाईएस्ट फ्लाइट ऑफ आवर इमेजिनेशन. नहीं तेरा दशेमन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर, सितारों से आगे जहां और भी हैं, अबीश के इम्तहां और भी हैं. कहते ना स्काई इज द लिमिट, हम एक चीज फजाइया में सिखाई जाती थी, स्काई इज द लिमिट, आसमान तुम्हारी हद है, है परे सरहद इदराक से अपना मसजूद. स्काई इज द लिमिट बट देयर फुटप्रिंट्स ऑन द मून, फुटप्रिंट्स लेकिन आसमान तक है. हैव अ मून शॉट थिंकिंग, हैव अ मार्स लेवल थिंकिंग. लुक एट, लुक एट इलन मस्क, दुनिया को मार्स पे लेके जा रहा है. जिन लोगों के, जाबिर बिन हयान, मोहम्मद अबू मूसा अल-ख्वारज़्मी, जिन लोगों की रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे दुनिया ने एल्गोरिदम बना के आज सॉफ्टवेयर बन गया है. मैं बात कर रहा हूँ, मेरी आवाज़ एनालॉग से डिजिटल, डिजिटल से मॉड्यूलेशन, मॉड्यूलेशन से ऑर्बिट, सेटेलाइट्स, फाइबर ऑप्टिक, समंदर के नीचे से एक सेकंड के हजारवें हिस्से में आप मेरी बात सुन रहे हैं. ये एग्जिस्ट करती है और रब की ज़ात भी एग्जिस्ट करती है. इंसान ने, और वो सारा एल्गोरिदम किसने बनाया? मुसलमान साइंसदानों ने. वही मुसलमान अपने आप को भूले बैठे हैं. तो नीड टू अवेकन द ग्लैडिएटर इनसाइड यू व्हिच इज अनस्टॉपेबल, अनबीटेबल. मेरी बात किसको समझ आ रही है? हाथ खड़ा करें. से यस, यस. सो यू मस्ट टेक अ वेरी हाईएस्ट फ्लाइट ऑफ योर इमेजिनेशन. यू मस्ट रीइन्वेंट योर आइडेंटिटी ऑन अ वेरी कोर लेवल. यू नीड टू स्ट्राइव फॉर समथिंग दैट्स लार्जर देन यू. जो साल बाद आपने बंदा देखा है ना अपने माइंड में, इसी आपकी जो एक्सरसाइज असाइनमेंट में आपको दे रहा हूँ, यही है कि उस अपने माइंड, अपने आपको उस मुस्तकबिल में लेके जाके रिवर्स इंजीनियर करके पूछना है अपने माइंड से, मेरे प्यारे माइंड मैंने ऐसा क्या किया होगा. आपका माइंड खुद आपको जवाब दे देगा. यू आर द प्रॉब्लम एंड यू आर द सॉल्यूशन. टेक वेरी हाईएस्ट फ्लाइट ऑफ योर इमेजिनेशन. सो आई विल विद दैट आई विल बी लिटिल वेरी ब्रीफ एंड आई नो इट्स सो मच जिसको हम लोग दरिया को कूजे में बंद करना चाह रहे हैं. There is so much that I can talk about, but you know what? With the limitation of my time, I'm going to hand it off to Fahd bhai, and I will ask you for your questions. Okay, Deepa. One thing I'll say, give it up first of all for Mirza Ali bhai. He's talked so many great things. Give it up. You know, Pakistani welcome. Support each other. There you go. Thank you so much. Ek cheez main puchna chahta hu. Ek question sare log baar baar puch rahe hain. Iska jawab hum, I know we cannot give it in 1 minute. Log kehte hain yaar, sare jo join kar rahe hain, kare sir, पैसा कैसे बनाना है? तो मिर्जा अली भाई साहब, हम इनको बोलेंगे पैसा कैसे बनाना है. यार देखो, मनी जो है ना, मनी आपकी सारी साइकोलॉजी पे आती है. जो आपको बिजनेस की माइंडसेट की फाउंडेशन बात कर रहे हैं ना, पैसा कैसे बनाना है, पैसे की भी एक साइकोलॉजी है. ठीक है, एक बड़ा ना अमीर बंदा है, आई बिलीव इट वॉज वॉरेन बफेट, लेट्स से समबडी सेड लाइक, यू नो, मेकिंग मनी इज ओके. एक गेम है पैसा बनाना, दूसरी गेम है पैसा रखना. गेटिंग रिच इज ईजियर, कीप स्टेइंग रिच इज हार्डर. देखो अभी ऐसे अपॉर्चुनिटीज की बात करें, जैस्मिन ने भी आपको एक चीज कहा था, मैं कल लाइव था उस पर भी मैंने बात की, अभी इज द बिगेस्ट अपॉर्चुनिटी. जब कोविड है ना आपका, इतनी ज्यादा अपॉर्चुनिटीज है डिजिटल वर्ल्ड में, और आप दुनिया से कनेक्ट कर सकते हैं. एक चीज है, पूरी दुनिया जो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज है, यूएस, कैनेडा, ऑस्ट्रेलिया, यूके की सारी यूरोप, जितनी भी कंट्रीज है उधर, They all had sales people. मैं example दे रहा हूँ, जो face to face करते थे, अभी वो sales people भी phone पे बेच रहे हैं. Selling will never go away in life. बेचना तो आपका चलता, आपने टीवी भी है तो वो भी किसी ने खरीदा, ये मार्कर है तो किसी ने बेचा, कहीं ना कहीं तो बेच रहे हैं ना. Find a way. मैं आपको एक simple सा solution देता हूँ पैसा बनाने का. Find a way where you can add a value to sell something. Be on a platform where you can find that you can sell something to people. अगर आपकी अंग्रेजी अच्छी है तो use करो यार. यार मैंने कल एग्जांपल दी थी, मैंने कहा एक सिंपल चीज़ है, अगर मैं वेब डेवलपर हूँ, इफ़ आई एम अ डिजिटल मार्केटियर, और मेरे पास कस्टमर्स अभी कम है, और मेरे पास लग से मिर्जा अली भाई साहब आते हैं, वो एक हसलर हैं, कहते हैं कि मैंने जाके फ़ोन कर करके मैं लोगों को ला सकता हूँ. दैट्स व्हाट हिज स्किल इज. उनकी लेकिन स्किल वेबसाइट नहीं है. व्हाई डजंट ही फाइंड प्लेटफॉर्म्स ऑनलाइन? ऑल ही स्पेंड टाइम इज लोगों से बात करना. यार मैं आपको वेबसाइट बना के दूंगा, मैं वेबसाइट बना के दूंगा, हर जॉब बोर्ड पर लगा दी, मैं वेबसाइट बना के दूंगा, मैं वेबसाइट बना के दूंगा, हज़ार जगह लगा दिए. दो लोगों ने कहा जी यार कितने की बनाओगे? कहेंगे यार मैं आपको लेट्स से $200 में पैकेज बना के देता हूँ.
ठीक है, वी कैन गेट यू डन इन टू वीक्स. उन्होंने कॉल लगाई मुझे, अली भाई ने. अली भाई कहते फाद भाई यार आप वेबसाइट कितनी देर में बना लोगे? मैंने कहा पैसे कितने मिलेंगे? जी $1,000 मिलेगा. मैंने कहा कल बना दूंगा. ठीक है ना, $1,000 कितना फर्क पड़ेगा पाकिस्तान में लोगों को? तो व्हाट यू नीड इज कनेक्ट दोस पीपल एंड वर्क ऑन कमीशन. सारे लोग कहते हैं जी हमें कोई बटन दबा दो. अगर आपको कोई कहता है ना कि यार बटन दबाओगे तो रिच हो जाओगे, वो लॉटरी के अलावा और कोई चीज़ नहीं है. लॉटरी वाले लोग जो पाकिस्तान में कुरानदाजी के हिसाब से कहे जाती है, लेकिन अगर हम लॉटरियों की बात करें कैनेडा यूएस में जिन बंदों ने बड़ी बड़ी लॉटरियाँ जीती हैं 20 million, 30 million, 50 million, वो 2 साल में दे आर इन अ वर्स सिचुएशन देन दे वर बिफोर. क्यों? क्योंकि पैसों की साइकोलॉजी है. तो ये आपको डेवलप करने जो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा ना, मैं अभी जो डिटेल में मैंने जाना कई चीज़ों में, देयर गोइंग बी सो मच साइकोलॉजी वी गोइंग टू बी कवरिंग. सो मिर्ज़ा अली भाई आपसे सवाल है, अगर कोई आपसे आके पूछता है भाई पैसा कैसे बनाना है, इन समरी व्हाट कैन वी से? अनम्यूट कर दो उनको. आई थिंक आई म्यूटेड. आई थिंक दे आर सेंडिंग योर रिक्वेस्ट अगेन. जी अस्सलाम वालेकुम. You can hear me, right? Yes. Okay, देखें पैसा सबसे कैसे बनाना है मैं बताता हूँ आपको. मनी इज अ बाई प्रोडक्ट ऑफ अ वैल्यू क्रिएशन. पैसा आप कोई भी वैल्यू क्रिएट करते हैं ना. मैंने शुरू में जब मेरा इंट्रोडक्शन हुआ था ना फहद भाई ने करवाया था, अब मैं बड़ी आसान जुबान में बात करूंगा. आइंस्टाइन कहता है इफ यू कैनॉट एक्सप्लेन इट सिंपल इनफ यू डोंट नो इट वेरी वेल इनफ. स्टीव जॉब्स कहता है सिंपलिसिटी इज हार्डर देन कॉम्प्लेक्सिटी. ठीक है, मनी इज अ बाई प्रोडक्ट ऑफ वैल्यू क्रिएशन. आप किसी के लिए वैल्यू क्रिएट करते हैं ना, उसी में आपको पैसा बनता है. मनी क्या, बिजनेस क्या है बेसिकली? एनी लीगल एफर्ट टू अर्न प्रॉफिट. कोई भी आपकी जो एफर्ट है ना टू अर्न प्रॉफिट इज कॉल्ड बिजनेस, कारोबार है. अब वो प्रोडक्ट कारोबार क्या हो सकता है? प्रोडक्ट का हो सकता है या सर्विस का हो सकता है, या ऑनलाइन स्पेस में हो सकता है या ऑफलाइन स्पेस में हो सकता है. ठीक है, या You create money out of thin air. मेरा ये जुमला लिख लें, बहुत पावरफुल जुमला ये. मनी यू क्रिएट मनी आउट ऑफ थिन एयर. मनी एग्जिस्ट नहीं करती, लेकिन आपने अपनी सलाहितों को ब्रुए कर ला के वो मनी क्रिएट की है. कोई भी प्रोडक्ट मार्केट में एग्जिस्ट नहीं करती, अगर मेरी कोई बात समझ ले. लाइफ टाइम आप भूखे नहीं मरेंगे. दो स्किल्स हैं अगर आप लर्न कर लें, जो फहद भाई ने अभी आपको बताई है. क्या फहद भाई ने बताया आपको? सेलिंग और मार्केटिंग. सेलिंग क्या है? सेलिंग इज वॉट यू डू वेन यू आर ऑन द फेस टू फेस और ओवर द फोन. ठीक है, मार्केटिंग इज ऑल अबाउट पोजिशनिंग. इट्स टेकिंग दैट अनोइंग पेस्ट एंड कन्वर्टिंग इनटू अ वेलकम गेस्ट. इट्स टेकिंग एनी कोल्ड ऑडियंस एंड कन्वर्टिंग देम इनटू वार्म ऑडियंस एंड फ्रॉम वार्म ऑडियंस कन्वर्टिंग देम इनटू हॉट ऑडियंस सो दे आर प्री इंटरेस्टेड, प्री मोटिवेटेड, प्री क्वालिफाइड एंड प्री डिस्पोज्ड टू गिव यू देयर मनी. उर्दू में इसका यह मतलब है कि दो सलाहितें अगर आपकी, कम्युनिकेशन स्किल्स, आपको बोलना आना अच्छा आता है, किसी भी चीज को सेल करना बेचना आता है अच्छा, या किसी भी चीज को मार्केट में ला के मंडी में बेचना आता है, आप कभी लाइफ में भूखे नहीं मरेंगे. चाहे कोविड आएगा, चाहे रिसेशन आएगा, दुनिया के कोई भी हालात होंगे. और यू कैन, अब वापस आता है मेरे जुमले पे, यू क्रिएट मनी आउट ऑफ थिन एयर. थिन एयर क्या है कि हवा में आप मनी कर सकते हैं. यू आर अ मैच मेकर बिटवीन बायर एंड सेलर. यू आर, अब एक छोटी सी एग्जाम्पल देता हूँ ड्रॉप शिपिंग की. अक्सर लोग ड्रॉप शिपिंग बड़ा शुरू हुआ, आप करते कुछ नहीं, आप किसी का माल उठाते हैं और किसी को बेच देते हैं, बीच में से अपनी जेब में पैसे डाल देते हैं. ठीक है, लेकिन इट ऑल गोज बैक टू द फहद भाई ने जो बात की थी ना, 80% आपकी साइकोलॉजी है, 20% आपकी स्किल्स एंड कैपेबिलिटीज और एक्सपर्टीज और आपको पोटेंशियल है. और आप अभी जो दौर जा रहे ना मेरे प्यारो, दैट इज, देखिये मैंने बात की थी, बिजनेस इज ऑल अबाउट गेटिंग एवरीथिंग यू कैन आउट ऑफ एवरीथिंग यू गॉट. जो भी आपके वसाइल हैं, जो आपके अभी स्किल्स और कैपेबिलिटीज, अपने वसाइल को इस्तेमाल करते हुए अपने मसाइल का हल करना. गुर्बत भी एक मसला है ना, आपका पैसा कम होना भी मसला है ना, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं. देखें, प्रॉब्लम्स आर द गिफ्ट्स एंड चैलेंजेस आर द गोल्ड माइन. यू वर्ल्ड्स बिगेस्ट प्रॉब्लम्स आर वर्ल्ड्स बिगेस्ट बिजनेस अपॉर्चुनिटीज. दुनिया के बड़े बड़े मसले ही बड़े बड़े कारोबारी मौके हैं. यू, अब मेरी बात सुनिएगा, पते की बात बता रहा हूँ बड़े तजर्बे से. You solve problem for million people, you make $1 million. You solve problem for billion people, you make $1 billion. You become billionaire. अब मसला हल करते हो, product की शक्ल में, service की शक्ल में, online में, offline में. Follow करे मेरी बात? भाग का है? Yes. और भाग नजर आना चाहिए मुझे. ठीक है? तो मैं बात कर रहा हूँ ना, सतावियाँ बूटियाँ तो अरखते निचोड़ है. ठीक है? It's उसको ना
थोड़े को ज्यादा समझे. तो दिस इज हाउ यू मेक मनी, यू क्रिएट वैल्यू. और आजकल जो दौर जा रहा है ना, दिस वर्ल्ड यूज्ड टू बी वेरी लोकल एंड लीनियर. बहुत लोकल थी, ये भले में जो दुकान होती थी चार ग्राहक आते थे. नाउ द सेम वर्ल्ड इज वेरी ग्लोबल एंड एक्सपोनेंशियल. ठीक है, अब आई हैव एन आइडिया से लेके आई एम रनिंग अ मिलियन डॉलर और बिलियन डॉलर कंपनी, वो चीज फास्ट हो गई है. क्यों? क्योंकि दुनिया ग्लोबली एक्सपेंड कर रही है. एक से दो, दो से चार, चार से आठ, सोलह, बत्तीस, चौसठ, एक सौ अट्ठाईस, दो सौ छप्पन, पांच सौ बारह, एक हजार चौबीस. दैट्स हाउ द वर्ल्ड इज एक्सपोनेंशियली ग्रोइंग. किसको मेरी बातें समझ आ रही है, हाथ खड़ा करें. Yes. मेरी बात समझ. सो दिस इज हाउ यू मेक मनी, यू क्रिएट वैल्यू. ठीक है, हम लोग ये फ्री में काम करें, हम लोगों ने अपनी लाइफ में कुछ चीजें अचीव कर ली हैं. वी आर जस्ट गिविंग अवर बेस्ट विजडम ताकि हमारे बाकियों को भी फायदा हो. लेकिन हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ जब मदीना में मूव हुए थे, इस्लाम की एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ही वॉज ब्रोक. महाजर और अंसारी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भाई बना दिया. द वेरी फर्स्ट क्वेश्चन ही आस्क्ड, यू नो व्हाट, अब तो हम भाई भाई बन गए हैं, तो मैं, हम तो लुटे हुए आ गए हैं मक्के से. वेयर इज द मार्केट प्लेस, मार्केट किधर है, मंडी किधर है? मैंने शुरू में क्या बात की थी, टू पीपल आर इक्वल, टू डॉक्टर्स आर इक्वल, बट दे आर नॉट इक्वल इन अ मार्केट प्लेस. मार्केट उसको रिवॉर्ड करती. ये आप एम्प्लॉय हो, सेल्फ एम्प्लॉयड हो, बिजनेस ओनर हो, या इन सिलिकॉन वैली के इन्वेस्टर हो, हर एक पे अप्लाई होती है. यू नीड टू बी कंपेटिटिव इन द मार्केट प्लेस. इट्स अ वेरी रूथलेसली, इट्स अ वेरी कट थ्रोट प्लेस. हूएवर ब्रिंग्स वैल्यू, वैल्यू लैडर, मिशन स्टेटमेंट, इट ऑल हैज टू डू विद द अनबीटेबल, इररेजिस्टेबल, यूनिक, जॉ ड्रॉपिंग, जूसी ऑफर विद अ हाई परसीव्ड वैल्यू जो ऑफर देता है मार्केट में, वही. और जो मेंटली फिट है, जिसकी साइकोलॉजी मजबूत है. फहद भाई को देखें, उनकी कितनी बैंकरप्सी हुई है, बट ही टर्न्ड हिज बिजनेस फ्रॉम डाउन हेयर टू देयर. दिस जेंटलमैन हैज अ ग्रोथ ट्रैजेक्टरी, ही हैज गॉट अ ग्रोथ माइंडसेट, अबंडेंस माइंडसेट. हमारे लोग क्या होता है, उनका फिक्स माइंडसेट होता है, दे प्ले विक्टर. हालात का हाय, असी ते पाकिस्तान इचा बिजली नहीं आंदी, ए नहीं होंदा, उनी असी, मैं भी वहीं से निकला. राइट, सो आइदर यू आर प्लेइंग विक्टिम और यू आर प्लेइंग अ विक्टर. इस सारी वर्कशॉप का मकसद यही है कि आपको विक्टर बनाना. हु टेक्स रिस्क, हु ओवरकम्स एंड बिकम्स, हु इज फियरलेस, लिमिटलेस, अनस्टॉपेबल. थैंक यू फादर, थैंक यू सो मच. गिव इट अप फॉर मिर्ज़ा अली भाई. थैंक यू सो मच, लव यू सो मच, हेल्प यू डिड सो. इंशाल्लाह ही विल बी बैक विद अस ऑन नेक्स्ट सैटरडे. अगर आपका टाइम परमिट करता है, ही विल बी हियर. वी गोना गो मोर इनटू बिजनेस साइड आल्सो, तो हम ज्यादा डेप्थ में जाएंगे, देन वी कैन हैव मोर कन्वर्सेशंस. आज का जो मैंने आप लोगों को गोल कहा था कि फाउंडेशन लेकर नहीं है ना, आप लोगों को थोड़ी सी थियोरेटिकल वे से इन्होंने भी समझाया, थोड़ा सा आपको जैस्मिन ने भी समझाया, उनकी जो चीजें हैं. नाउ माय गोल इज टू गेट इनटू द नेक्स्ट पॉइंट एंड गेट टू वेयर वी नीड टू बी. ठीक है, जिन सारी चीजों को लेट्स स्टार्ट कंबाइनिंग. तो यूजुअली जस्ट बिकॉज ऑफ द टाइम दे हैड टू गो अ लिटिल बिट अर्लियर, लेकिन मैं आपको थोड़ी सी फाउंडेशन की चीजें पहले दे देता. तो मैं कुछ चीजें इंपॉर्टेंट कवर करना चाहता हूँ जो आपको हेल्प करेंगी. इट विल बी लेस थ्योरी एंड एक्शन नाउ. ठीक है, एक्शन पे लाते हैं थोड़ा सा. जस्ट फॉर अ मोमेंट एवरीबॉडी नीड टू गेट अप. यार आप लोग तंग आ जाओगे खड़े होके, लेकिन आप लोगों को खड़ा होना पड़ेगा. जरा गेट अप एंड स्ट्रेच अ लिटिल बिट, स्ट्रेच अ लिटिल बिट, ड्रिंक वाटर. ठीक है, नाउ वी गोना गो स्ट्रेट, ड्रिंक वाटर अ लिटिल बिट, कम ऑन. हमारा अगर लाइव इवेंट हो रहा था ना, अगर हम किसी यूनिवर्सिटी में या कहीं और, तो यूजली म्यूजिक बज रहा था. यहाँ पे म्यूजिक की सेटिंग करना ना जूम में बड़ा अजाब है. वो सेटअप हमने अभी तो फिगर आउट नहीं किया, इंशाल्लाह वो भी कर लेंगे. एवरी टाइम यू मूव, यू सेट अप, यू मूव, वी प्ले लिटिल बिट म्यूजिक. एनर्जी लेवल हाई चाहिए हमें, विदाउट एनर्जी वी कैन नॉट डू मच. राइट, तो एनर्जी इज द अल्टीमेट रिसोर्स वी नीड. क्या रिसोर्स अल्टीमेट? एनर्जी. तो कमिंग टू मिर्ज़ा अली भाई ने एक बात कह रहे थे एंड मैं आपको बता रहे थे, ही वाज टॉकिंग अबाउट सेलिंग, यू नो, वैल्यू, मार्केटिंग के ऊपर बात की, मार्केटिंग एंड सेल्स. सो टेक्निकली पावाना, अगर मैं आपको आसान वर्ड में समझाऊं, ये जो हम कर रहे हैं टेक्निकली इवेंट है, इट कैन बी, इसको आप मार्केटिंग के सेक्शन में डाल सकते हो. इट्स अ मार्केटिंग बिकॉज वी बिल्डिंग अ ब्रांड. ठीक है, सेलिंग इज व्हेन समबडी देयर इज एन ऑफर. सो ऑफर कुड बी, हमारा आगे प्लान है इन पाकिस्तान, कोविड अगर ना होते इंशाल्लाह कर रहे होते, हम एक रिट्रीट स्टाइल बना रहे हैं कि कहीं ऐसी जगह लेके जाया जाए स्मॉल ग्रुप को, 30 से 50 लोग जो हाईली हाईली हाई परफॉर्मेंस में जाने जाते हैं. एक हफ्ता या पांच दिन हम एक जगह पे रहेंगे, वहां पे वी सिट टुगेदर, वी हैव अ एरिया टू स्लीप, पीपल गो एंड स्लीप, देन दे वेक अप. हम उसको इमर्जन और थोड़ी फिर एडवेंचर भी होगा, एक्सरसाइजेस भी होंगी, कुछ चैलेंजेस होगा, कुछ फियर्स भी होंगे. पर्सनली आई हैव वॉक्ड ऑन फायर. तो कोयले गर्म जलते कोयले 10 फीट के चल रहे हैं, यू टेक अ फीट आउट, यू गो यस एंड यू वॉक ऑन द फायर. ठीक है, इस तरह का एक्सपीरियंस. कौन जलते हुए कोयलों से डरता है? कौन फायर पे वॉक कर सकता है भाई? बे यू गॉट, बिलीव यू ऑल कैन.
या बच्चों बच्चों ने किया है, मेरे मैं इस रियल स्टोरी है, आई वॉक्ड ऑन फायर, ठीक है, पहली बार मैंने किया, मैंने कहा यस आई डिड, वापस आया मैं हाई फाइव, बड़ा खुश, मेरा दोस्त है एक और, ही इज वन ऑफ द प्लैटिनम पार्टनर विद टोनी रॉबिंस टू, तो उसके बाद में आया, उसके बच्चे थे 9 साल का, उसका बेटा भी इवेंट अटेंड कर रहा था, तो अगले दिन आके पूछता, मैंने कहा हे बरी डिड यू वॉक ऑन फायर, कहता या आई डिड, कहता डिड यू, मैंने कहा ऑफ कोर्स, मैंने कहा हाउ वाज इट, कहता आई डिड 4 times, मैं कहा यार 4 बार ये 9 साल का बच्चा चल के आ गया, आई थॉट वी कुड डू ओनली वंस, लेकिन दैट माइंडसेट यार 9 साल के बच्चे का ट्रेन किया गया, क्यों, उसके जो अब्बू हैं वेरी गुड फ्रेंड, ही इज अ वेरी सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर एंड ही इज इन सिलिकॉन वैली, वन ऑफ द बिग ऐप डेवलपर्स, ही हैज बीन रैंक्ड एज टॉप 25 कंपनीज इन द टेक इंडस्ट्री फॉर ऐप डेवलपमेंट एंड सॉफ्टवेयर, क्यों, ट्रेनिंग है ना यार, वो ये नहीं सवाल पूछ रहा भाई क्या पैसा कैसे बनाऊं बैठ के, वो दे हैव अ बेटर क्वालिटी क्वेश्चन, कौन सी बड़ी प्रॉब्लम हम सॉल्व करेंगे, अब इंशाल्लाह पाकिस्तान में कुछ प्रॉब्लम्स मैंने जो आइडेंटिफाई की है, माई टीम इज वर्किंग ऑन इट ऑलरेडी, वी गोना लॉन्च समथिंग अगले 6 महीने 1 साल में, बिकॉज ऑफ दिस कोविड एंड अदर सिचुएशन, मार्केट शिफ्ट कहाँ हो रही है, क्वेश्चंस माई फ्रेंड आर द आंसर्स, जो आप सवाल अपने आप से पूछते हो, राइट दिस डाउन, आई विल आस्क क्वालिटी क्वेश्चंस, ये जो सवाल है ना, पैसा कैसे बनाऊं, अमीर कैसे होना है, ये आपको विल नॉट फाइंड यू सॉल्यूशंस, थिंक अ बेटर क्वेश्चन विल बी इज, यार आजकल सबसे बड़ी प्रॉब्लम लोग क्या फेस कर रहे हैं, अब ये ना कहना यार मैं मास्क खरीद के 10 रुपए का मास्क लेके $25 का बेचूंगा, वो वाला बिजनेस यार अनएथिकल बिजनेस, मैं रेकमेंड नहीं करूंगा, मुझे कई लोगों ने ऑफर की थी लाखों के सामान लाने की, जब कोविड आया था, सर मास्क ले लेते हैं इनको ट्रिपल प्राइस में बेचेंगे, हमने सैनिटाइजर खुद जाके लिए थे, हमने जाके उनको आज जाके डोनेट कर दिया था, अब मजे की बात, हमने सैनिटाइजर्स लिए, हमारी कॉस्ट थी आई थिंक 85 रुपीज पर बॉटल, तो हमने कहा यार अगर आप 200 रुपए दोगे हम 3 बोतलें आपको बेचेंगे और 3 बोतलें हम अपनी तरफ से डोनेट कर देंगे, और जो पैसे आएंगे वो टेक्निकली कॉस्ट भी नहीं हमारी कवर हो रही थी, मुझे मैसेज आता है लोग इंस्टाग्राम उस पर कहते हैं तुम जैसे गालियां लिख लुख के तुम जैसे लोगों को लानत है कि तुम इस पे भी फायदा कर रहे हो, और मैंने कहा भाई एक एक जो बोतल है ना 50 ml की 200 रुपए की मिल रही है मार्केट में, मैं 85 की दे रहा हूँ कॉस्ट पे, ठीक है 3 आपको दे रहा हूँ, मैं लॉस किया पैसा 40 रुपया मेरा लॉस हुआ और मैं 3 गरीबों को बांट रहा हूँ, तो मेरा प्रॉफिट कहाँ पे हुआ भाई, लेकिन सोच के हमारी व्हाट इज आवर थिंकिंग राइट, इसमें भी इसका कोई फायदा है, the biggest thing is the questions, yahan pe main ke apni tareef ki baat nahi kar raha, this is how the mind is working, how many times aap logo ka dimag is taraf jata hai yaar ye kyun 3 ghante jaan laga raha hai, answer is easy, agar aapko jo abhi samjha rahe the isko marketing ki category mein dal do, sales but not worried about it, kal ko parso yaar we have whole life to if you want to make money on this side of the business, lekin isse behtar tarika hai rather than students ko charge karo, they are some successful entrepreneurs jo Mirza Ali bhai karte hain, that's we rather go to those business owners, kal ko aap log jab successful ho jaoge na, and then when you need private coaching then you can probably afford to hire us, then we can probably say okay you know what, either I can invest in your business or you know I'll just give you a coaching, there will be money come back, that's the long run, that's not the main purpose of it, that could be one segment where we can make it sustainable, theek hai, to abhi hum just say events karte, this is not sustainable long term ke liye, so let's come to one of the things, maine kuch yahan pe cheeze banayi hai, can we go to camera 1 please, yes give me thumbs up, can you guys see this circle squares and triangle, ye usually 2 ghante mein cover hota hai, ab mujhe samajh nahi aa rahi isko main agle kitni der mein cover karu kyunki isme se main sirf ek cheez cover kar sakta hu most likely, so pick karo ya to circle banao you karke ya to triangle banao ya to dabba banao, kya chahiye, circle chahiye dabba chahiye ki triangle chahiye ya heart chahiye, okay logo ne zyada heart bana diya, let's go we'll cover something, quality of life kya hai, अभी जो सारी हम बातें कर रहे हैं ना ये सारी साइकोलॉजी के जो पीछे इसके पीछे एक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज मैं आपसे कवर करना चाहता हूँ, हमारे जिस माशरे में हम रह रहे हैं जो हम ये सवालात की बात कर रहे थे कि इसका क्या फायदा है ये क्यों कर रहा है इसमें कोई ना कोई कैच तो होगी, ठीक है ये सारी चीजें हमारे दिमाग में आती हैं, अब ये जो हमारा प्रोसेसर है ना आई से वी हैव द सुपर कंप्यूटर, ये जो हमारा सुपर कंप्यूटर है ना जो दिमाग है इट डजंट कम विद द ओनर्स मैनुअल, वो कहते हैं ना ओनर मैनुअल जो होता है कि किस तरह चलानी है वो एक पूरा आपको दिया जाता है पॉइंट है इसको दबाओ आपका जी मशीन चल पड़ेगी, लेकिन काश इसका हमें मैनुअल मिला होता वो नहीं मिला मैं अभी तक, तो वो जो हमारा काम है ना मैं आपको एक ओनर्स मैनुअल के छोटा सा आपको एक वो दे दूं समरी जो एग्जीक्यूटिव समरी होती है उसकी, सो यू गेट टू नो व्हाट टू डू, लेट्स कम टू द स्क्वेयर्स टुडे, लेट्स टॉक अबाउट स्क्वेयर्स, हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ क्या है, व्हाट determines our quality of life, hamari quality of life kya kaise determine hoti hai, anybody knows, people who've been with me they should know this answer, mujhe log kehte hai na yaar Fahad you spend so much money on learning from some of the best speakers, what is the one thing, agar aapko ek cheez ho
वो लोगों को पास ऑन कर दो क्या है, दैट इज दिस दिस फोर थ्री बॉक्सेस। तो हम जिस माशरे में रह रहे हैं एक चीज कहलाती है कि इनविजिबल वेव्स, ये जो हमारा ये है ना, ये चीज सबके पास होगी, एक चीज जिसके साथ हम हुक्ड अप है ना सबके पास, स्मार्टफोन। कोई अभी तक यूज कर रहा है डम फोन, नोकिया वो कौन सा था 3226 पता नहीं क्या नंबर था, एक है हमारे भाई साहब गुड अभी भी है, दैट्स अ क्लासिक मैन, यू नेवर रन आउट ऑफ बैटरी, उसकी बैटरी कभी खत्म नहीं होती इसकी यार, हर दो पता नहीं हर दिन में पता नहीं दो बार चार्ज करने पड़ते हैं फोन सारे, एंड आई डोंट नो एंड गेट्स यू हुक्ड। तो किसी ने सोचा था आज से 15 साल पहले दैट देयर विल बी अ बॉक्स, एक डब्बा होगा जो हमारी जेब में है, एंड देयर विल बी लाइक इनविजिबल वेव्स कम फ्रॉम द स्काई एंड सडनली दैट बॉक्स जो है वो लाइट अप हो जाएगा और उसके अंदर से अगले बंदे की शक्ल नजर आ जाएगी और हम एक दूसरे से बात कर सकेंगे। कभी किसी ने 15 से 20 साल पहले सोचा हुआ था हमने यार ये कैसे होगा पागल है। अगर मैं आपको 20 साल पहले कहता यार मैं एक डब्बा बना रहा हूँ उसमें मैं पाकिस्तान से कनाडा में कनेक्ट कर दूंगा और 10,000 लोगों को भी देख सकूंगा, मुझे यार आप $1-2 लाख दे दो, बंदा पता क्या कहेगा, चल चल पागल आया चूना लगाने लगा हुआ, मैं कोई नया आइडिया लेके आओ, वो तेरे भेड़ों की तरह वो एक ही के पीछे जो चल रही है चीज उसी की जाना है, बट दैट्स वेयर द इनोवेशन कम्स इन, वी नेवर थॉट ऑफ दिस, बट दिस बॉक्स व्हेन द इनविजिबल वेव्स कम्स इनटू इट वी कैन सी समवन, ठीक है ये जो बॉक्स है देन वी गो लाइक दिस, हमारा फोन चल रहा था ऐसे विद लुकिंग एट इट, यार इसने लाइक किया इसने नहीं लाइक किया, इसने मेरी पोस्ट अभी तक शेयर नहीं की, और यार मैंने मैसेज भेजते हो अभी तक मेरे मैसेज का रिप्लाई नहीं किया, और मुझे सीन जोन में डाल दिया, यार ये सीन जोन जो है ना मैं तंग आ चुका हूँ पाकिस्तान में, सीन जोन मेरा मैसेज सीन कर लिया और अभी तक मुझे रिप्लाई नहीं किया, सीन जोन यार ये केड़ी जोन है यार, नाउ टू थिंक व्हाई आई एम शेयरिंग दिस, दिस इज नॉट द फोन आई एम टॉकिंग अबाउट, दिस इज आवर माइंड, ये जो हमारी खोपड़ी है ना दिमाग, इसके अंदर ये हमारी इनविजिबल वेव्स जाती हैं, ठीक है, देन हमें सीन जोन में नहीं डाला क्या हुआ, वी गेट पिस्ड ऑफ, हुआ किसी के साथ, गिव मी योर हैंड्स, किसी के साथ ही होता है, अब मेरा पोस्ट शेयर नहीं की, मेरे कितने लाइक आए हैं, मुझे इस बारी कॉमेंट नहीं मिला, आता है ना हमारा, हमारी क्या क्वालिटी ऑफ लाइफ हिल जाती है थोड़ी सी, डिप्रेशन में जाने शुरू हो जाते हैं, एक आई हैव अ होल वीडियो इन इंस्टाग्राम और आई डोंट नो इफ इट्स ऑन फेसबुक पे इंस्टाग्राम पे है मेंटल हेल्थ के ऊपर, गो वॉच द वीडियो मैन, इट्स अ डेप्थ ऑफ दिस, आज मैं वो कवर नहीं करूंगा लेकिन हाउ हमारी मेंटल हेल्थ कैसे इफेक्ट हो रही है, देयर इज अ वेरी गुड डॉक्यूमेंट्री मूवी नेटफ्लिक्स, अगर आपके पास है, किसके पास नेटफ्लिक्स है, अर्तुगरुल देखना बंद करो उस पर, क्योंकि सारे नेटफ्लिक्स पर अर्तुगरुल ही देख रहे थे, स्टॉप वॉचिंग दैट, गो वॉच दिस मूवी कॉल्ड सोशल डिलेमा, कोई टाइप कर दे सोशल डिलेमा, very good about mental health, when you watch it you'll be like oh my god these guys have got us, aapko bahut achhi movie hai and it will make you think about how you do live your life, theek hai jo main ab cheez par baat kar raha hu ye sari connect hongi, so hamare zindagi mein ek cheez pe control hai, wo aapko pata hai kya cheez hai, ek cheez, only one thing we have control on, hame na to kisi ki scene zone pe control hai, na to hame kisi ke like pe control hai, na hi kisi ke share pe control hai, या बाहर आप जाओगे आपके लोग आपको क्या बोलेंगे, या हमसाय क्या बोलेंगे, चाची क्या बोलेंगी, ताई क्या बोलेंगे, कौन आपकी टांग खींचेगा कौन नहीं खींचेगा, क्या आपका उस पर कंट्रोल है कि नहीं, नहीं है ना, लेकिन उनके बिहेवियर की वजह से डू बी इफेक्ट आर लाइफ, नाउ द ओनली थिंग, सोचे फहद ये तो सब कुछ बता दे, कंट्रोल किन चीजों पर नहीं है, किस चीज पे कंट्रोल है, राइट दिस डाउन, राइट इट डाउन, वी आई हैव ओनली कंट्रोल ऑन वन थिंग, type in the chat, it starts with a T, what do you think is the one thing we have control on, social dilemma, there people posted, thoughts, some graduates here, good job, thoughts, the only thing we have control on is our thoughts, ye jo invisible waves hai na jo phone ki hum baat kar rahe the wo hamare dimag mein aati hain, kyunki dimag mein aayi wo hamari jaisi thoughts aati hai na, quality of thoughts ke upar humne ab kaam karna hai, इसके बाद मैं करूंगा आप प्राइमिंग, मोस्ट लाइक मेडिटेशन करेंगे, बिकॉज़ अ लॉट ऑफ पीपल आर सेंडिंग मैसेज टू द टीम कि सर प्राइमिंग जरूर कराना आज, तो प्राइमिंग मैं इसके बाद राइट अवे कराऊंगा, ठीक है, तो थॉट्स के ऊपर हमारे पास सब कंट्रोल है, सो व्हेन दिस, इसको मैं जरा क्विकली समरी में समझाता हूँ, अगले 2-3 दिन में हम इसको कवर करेंगे, नेक्स्ट वर्कशॉप हमारी थर्सडे को है, ठीक है, जैस्मिन विल बी जॉइनिंग मी, देन उसके बाद सैटरडे को हम वापस आएंगे, देन नेक्स्ट डेट्स आई विल गिव इट टू यू, सो वी हैव टू मैनेज एवरीबॉडी स्केड्यूल, सो नेक्स्ट संडे, no sorry next saturday 9 o'clock hamesha hamara time standard hai, saturday ko wapas aayenge aur this coming thursday ko, theek hai, to saturday ko I'll have mirza ali bhai with me, on thursday I'll have jasmine, so come do join, kuch log kahenge yaar jasmine se wo to ladkiyon ke bare mein baat karti hai, but male can learn a lot from her too, theek hai, to thoughts, the only thing we have control is on our thoughts, jaise hi invisible waves hamare dimag mein aati hai, hamara jo ye old processor hai
जो हमारा बचपन से जो कभी अपग्रेड नहीं किया उसके अंदर एकदम उसके अंदर प्रोसेसिंग शुरू हो जाती है। जैसे ही थॉट्स आएंगे हम उसको एक चीज करते हैं, हम उसको देते हैं मतलब, मीनिंग, व्हाट डज इट मीन, कि इसका क्या मतलब है। जैसे थॉट आई मुझे सीन जोन में डाल दिया, ठीक है, मेरा मैसेज चेक किया, मैं एग्जांपल दे रहा हूं, इसने मेरा मैसेज पढ़ लिया और अभी तक मेरे मैसेज का रिप्लाई नहीं किया। थॉट आई मीनिंग दिया, मुझे इग्नोर कर रहा है, ये इग्नोर कर रही है, मस्ट बी बिजी, मुझे जान के करती, हमेशा ये बंदी ऐसी करती है, हमेशा ये बंदा ऐसे ही करता है मेरे साथ। आपने मतलब दिया, वो हमेशा मेरे साथ ऐसे ही करता है, मस्ट बी इग्नोरिंग मी, अ मीनिंग कुड बी दिस टू, क्या मतलब ये भी तो हो सकता है, यार मे बी शायद वो बंदा बहुत बिजी हो, मे बी यार वो किसी और काम से बिजी हो गया, शायद उसने फोन पे, जिस तरह मेरा फोन है, आई हैव लाइक 50 ग्रुप्स एट लीस्ट जस्ट फॉर आवर कंपनीज, वी जस्ट क्विकली लुक ग्लांस अनलेस इट्स समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट। लेकिन आपने मतलब जो दिया वही हो गया। अब मैं एग्जाम्पल इसकी देता हूँ, मिर्जा अली भाई ने कहा कुछ, आई थिंक ही वर्ड के आई टॉक अबाउट दिस, मे बी द मीनिंग द वर्ड्स वाज टेकन अ लिटिल डिफरेंटली। इससे से फात भाई ने इतनी ज्यादा बैंकरप्सी अल्हम्दुलिल्लाह आज तक नहीं की, लेकिन आई लॉस्ट अ लॉट ऑफ मनी, तो बैंकरप्सी अभी तक हमने कभी डिक्लेयर नहीं की, सो देयर इज अ डिफरेंट थिंग। सो मे बी यू नो जस्ट अ लिटिल बिट व्हेन वी आर टॉकिंग, यू नो इंफॉर्मेशन के थोड़ा ऊपर नीचे हो जाती, मे बी आई से फ्यू थिंग्स रॉन्ग। तो आई हैव नेवर डिक्लेयर्ड बैंकरप्सी, बट आई हैव लॉस्ट मिलियन ऑफ डॉलर इन अ डे, एक दिन में मैंने 1.3 मिलियन डॉलर का प्रॉफिट मार्जिन लूज किया हुआ है, वन डे में। क्लाइंट आता है, बूम, गॉन। एग्जांपल आपको देता हूं इसकी क्विकली। सो थॉट, चलो इसकी लंबी हो जाएगी एग्जांपल, वी विल कवर दिस ऑन द नेक्स्ट डे। सो मीनिंग, आप मतलब का आप बादशाह बनो या मलका बनो, मीनिंग इज एवरीथिंग, मतलब इज एवरीथिंग, व्हाट डू यू गिव मीनिंग टू अ सिचुएशन। याद है मिर्जा अली भाई ने भी कहा, हाउ यू रिस्पॉन्ड टू एवरीथिंग, जो थॉट्स आती है ना हमने उसको रिस्पॉन्ड कैसे करना है, मतलब क्या देना है, बिकम द बेरर एट मीनिंग। जैसे मैंने मतलब दिया कि यार वो मुझे हमेशा इग्नोर करता है, ठीक है, इमोशंस, इट जनरेट सम काइंड ऑफ इमोशंस। जब भी आप सोचो अपनी सिचुएशन में, एनी टाइम दीज थॉट्स केम इनटू योर माइंड, ठीक है, आपने क्या मतलब दिया और कैसा इमोशन जनरेट हुआ, इमोशन उसमें हो जाएगा पॉजिटिव और नेगेटिव, ठीक है। अगर मैं मतलब देता हूं कि यार ये बंदा या बंदी मुझे हमेशा इग्नोर करता है, मेरे साथ हमेशा ही ऐसे होता है, देन माई इमोशन इज नेगेटिव, आई गो लाइक दिस, यार क्या बकवास है, मुझे इग्नोर करता रहता है, मुझे कोई बात नहीं करता, ये तो बड़ी ये है वो है वो भी, आप देन यू सिटिंग इन अ पिस्ड ऑफ स्टेट। अगर आपने मतलब डिफरेंट दिया था, इफ यू वुड हैव गिवन एन एम्पावरिंग मीनिंग, तो उसमें क्या होगा, यू विल बी लाइक, यू नो दे आर बिजी, लेट मी कंटिन्यू विद माई लाइफ, आई विल रिस्पॉन्ड बैक, मे बी चेक बैक इन एन आवर, एक घंटे बाद मैं दोबारा चेक कर लूंगा। सो लोग मुझे कहते हैं कि फाब एक बिगेस्ट थिंग आपने क्या सीखी हो जिंदगी में, एवरीथिंग इज अ मीनिंग, एवरीथिंग इज अ मीनिंग, बिकम द मास्टर ऑफ मीनिंग इन लाइफ माई फ्रेंड्स, master of meaning, ठीक है। और जो भी आप emotions में रहते हो, that equals the quality of life, QOL means quality of life, so thoughts equal meaning, equal emotions, equal quality of life, ये formula है, ये theory नहीं है, ये formula है, ये इसको लिखो और इसको apply करो। मैं example देता हूँ, without taking any names, I ran a business for last 11 years, ठीक है, अब मैं ये real example है, now I was making good money, I had a very trustworthy people in my business, ठीक है, that you treat them like brothers, भाइयों की तरह आप लोग रन कर रहे हैं। तो there was a time मैंने realize किया, यार more than $1 million has been missed out in the company, मुझे कंपनी से उस वक्त उस साल में $2.5 lakh मिसिंग है, $2.5 lakh, और डॉलर अभी 124 का चल रहा है, 120 लगा लो, तो 1.5 lakh को मल्टीप्लाई करो, 124 has been missing in the business for 7 months, और जो बंदे जिसने मिस किया सारा वो पैसा अकाउंट में डाला अपने, इज यू ट्रस्ट देम, और अब इज यार व्हाट डू आई डू, थॉट्स आई ना दिमाग में, अब इसको क्या मतलब देना है, व्हाट वुड यू डू, ठीक है। ये सब मैं कंपनी के पैसे की बात कर रहा हूं, वो तो बाद में पता चला, बाद दरमियान में और चीजें थी, बाकी जो मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट्स वगैरह वो अलग फंसी हुई है, ठीक है। सो देयर इज अ लॉट ऑफ थिंग्स, पैसा बनाया घुमाया भी, नाउ we had to let that individual go from the business, said okay this is not the business we want to go, sarona ka doob gaye to barbaad ho jaoge, theek hai, that was a lot of money at that time, we were stuck in with the money crunch, lekin I think I could have been the victor or victim mentality, kya main ye keh sakta tha yaar mujhe nuksan ho gaya, mere paise leke bhag gaya, hai main barbaad ho gaya, ab main kya karu kya karu kya karu, even some of the other team members in the company jo close senior the, like how what are we going to do, we need this person, how do we run, how do we do this, how do we, I'm like we'll find the way, I think this is a blessing, this is a blessing, kyun, kyunki humne is bande ko sahi waqt pe pata chal gaya, agar hum 3 se 6 mahine zyada intezar karte to hamari business would be stuck and we would be gone, we would be in devastated position,
क्या ये हमारे लिए जो प्रॉब्लम थी, इट इज अ ब्लेसिंग इन डिसगाइज. वो कहते ना ये कोई अल्लाह का करम था कि हमें सही वक्त पे सही चीज पता चल गई. और मैं अभी टोनी रॉबिन्स के मल्टा मल्टा मिलियनर्स जो अब इनका ग्रुप है ना, जो हमारा प्लैटिनम ग्रुप है, गिव यू एन आइडिया, उसकी जो फीस है वो $2.5 लाख है, ठीक है, एक साल की. इफ यू गेट सेलेक्टेड तो आप $2.5 लाख कोचिंग के लिए पे करते हो जो आपको फ्री में मिल रही है. अभी यही चीजें वहां पे सीखते हैं हम. तो उन्होंने आई एम द बॉटम 10% ऑफ दैट पीपल नेटवर्थ. जो बंदे वो सारे बहुत ही बड़ी बड़ी तोपे और अमीर है, लेकिन दे आर गुड फ्रेंड्स, आई लर्न फ्रॉम देम, राइट? तो इट वॉज वेरी हार्ड फॉर मी टू पुट दैट काइंड ऑफ मनी टू लर्न. अब उधर मेरे से जब हम एक्सरसाइजेस करें, तो सेम एक्सरसाइज मैं आपको नेक्स्ट फ्यू डेज पे कराऊंगा, उसमें यार जब व्हेन वी आर गोइंग अबाउट दिस एक्सरसाइजेस, मैंने लिखा यार ये लिखा, एंड दे सेड व्हाट डज इट मीन, मैंने एंड आई रोट दिस एट द सेम टाइम ये सब कुछ हो रहा था. तो मेरे साथ एक और खड़ा था, दिस गाय वाज अ मल्टी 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 मिलियनेयर. उसकी कंपनी का एक साल का रेवेन्यू $300 मिलियन था, मुझे नहीं पता था. और मुझसे पूछता, सो शेयर यू योर एक्सपीरियंस, जो हम पूरी एक्सरसाइज थी हम शेयर करते हैं. एंड आई टोल्ड हिम, you know, the same thing, I think it was a blessing and this would happen, and it's not that person's fault, it's my fault. Kyun? Kyunki maine ek to trust kiya, I should trust people, but I should put checks and balances. Ab main sari zindagi ye nahi kahunga ki yaar main lut gaya, main example zarur use karunga, lekin the meaning you give is everything. But the problem was I was not putting checks and balances. Now maine ka going forward I will have better checks and balances. To theek hai, thoughts equal meaning, मतलब क्या दिया? अगर आप मैं देता, मैं लुट गया तो मैं लुट गया, तो फिर इमोशंस में ऐसा वक्त ऐसे बैठा रहता यूं करके जिंदगी में, मैं कहा है, मैं की करा, and then no, you will not find a quality answers. So this is the basic formula what you need in life. If it makes sense, say yes. Does it make sense? समझ आ रही है? Good. So this team, we will be doing meditation next. So make sure you're ready for in next 5 minutes probably. So next 5 minutes, okay? So coming back to this thoughts and quality of life. Now example, main ek kisi, if somebody wants to share their experience in life where you felt really stuck, theek hai, I want to bring somebody in. So okay, so I want to bring somebody in. Koi agar yahan pe, raise your hand. I can only see the people with the video, so I'm only going to pick the people from the video, jo video mein hai. Koi apni zindagi ki problem aise ke, if you feel really stuck, I don't know if I can get you the right solution, but I can guide you sometime and give you some solutions. Usually there's a lot of digging deeper while we get ready for the meditation. Next part is going to be the most important experience for you.